हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल टॉप नॉच ट्रेंडिंग ऑनलाइन प्रोडक्ट्स। अगर आप एक अच्छी इलेक्ट्रिक केटल खरीदना चाहते हैं तो पिजन की इलेक्ट्रिक केटल एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है। सबसे पहले हम देखेंगे कि इस इलेक्ट्रिक केटल को यूज कैसे करना है। इसमें हम आज लेमन मिंट टी बना के देखेंगे। सबसे पहले चाय को बनाने के लिए हमें चाहिए पुदीना के पत्ते, शहद, चाय पत्ती, लेमन स्लाइसिस। केटल में हम 2.5 कप पानी डाल देंगे। इसको गर्म होने देंगे। पानी जब अच्छे से गर्म हो जाए, इसमें हम 1 टेबल स्पून पुदीना के पत्ते और 1 टीस्पून चाय पत्ती डाल देंगे। दो 3 मिनट इसे बॉईल करना है। अब इसे एक अलग बर्तन में छान लें। आपने जो ये चाय छान ली है, अब इसमें 1 लेमन का जो रस है उसको निचोड़ के डालेंगे इसमें। जिन कप्स में आपको चाय को सर्व करना है उसमें शहद का 1 चम्मच डाल दें, पुदीना के कुछ पत्ते भी डाल दें और चाय को गर्मा-गर्म आप सर्व करें। इस इलेक्ट्रिक केटल की कैपेसिटी 1.2 लीटर्स है। इसके साथ में मुझे एक मेटल का स्टैंड और प्लास्टिक का मोल्ड भी मिला है। आप चाहें तो 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी में भी ये केटल अवेलेबल है। इसके साथ कुछ और एसेसरीज भी मिलती हैं, जैसे कि इडली स्टैंड, स्टीमर। इस केटल में मैंने केक कैसे बना सकते हैं बताया हुआ है, जिसमें कि मैंने मेटल का स्टैंड और प्लास्टिक मोल्ड यूज किया है। इस वीडियो के लास्ट में मैं उसका लिंक दे दूंगी, आप वहां से अगर चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। इस केटल में मैंने ढोकला, इडली, सांभर, दाल चावल, सब्जी, केक, बहुत सारी चीजें बनाई हैं। इसकी एक प्लेलिस्ट मेरे चैनल पे अवेलेबल है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको आज की यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।